नमस्कार दोस्तों, मैं चिन्मय आपका स्वागत करता हूं हमारे YouTube चैनल पे। आज हम बात करने वाले हैं, लेकिन उसके पहले मैं इंट्रोड्यूस करा दूं, हमारे साथ आज है रामा, जो कि आईटी प्रोफेशनल है और बहुत ही एंथुजियास्टिक है। इनको ऑटोमोबाइल में या मोटरसाइकिल्स में कैसे रिपेयरिंग किया जाता है तो इनको सीखने की बहुत ही क्यूरियोसिटी है, जिसकी वजह से इन्होंने हमारा जो क्लास है, जो कोर्स है, वो ज्वाइन किया हुआ है। करीबन ऑलमोस्ट हम कह सकते हैं 1.5-2 हफ्ते हो गए हैं। इन्होंने काफी सारा अच्छा एक्सपीरियंस किया हुआ है। मैं आपको यही कहता हूं कि आपको अगर सीखना है तो हमारा कोर्स ज्वाइन कीजिए, जिसकी वजह से आपको काफी सारी डिटेल्स जो है और परफेक्ट रिपेयरिंग वर्क जो है वो आपको सीखने को मिलेगी। तो आज हम बात करने वाले हैं कि पुरानी बुलेट्स में जो फोक्स था, फ्रंट फोक था, यानी कि फ्रंट सस्पेंशन जो है, उसमें क्या रिपेयरिंग करना है, उसमें डायग्नोस्टिक कैसे करना है, उसके बारे में कैसे पहले तो जानना है कि इसमें क्या प्रॉब्लम है। कुछ स्पेयर पार्ट्स ऐसे रहते हैं जो बिना खोले आपको बता देते हैं कि इसमें दिक्कत है और उसकी वजह से आपका एक्सपीरियंस अच्छा हो जाता है। कुछ स्पेयर पार्ट्स ऐसे रहते हैं जिनको विजुअल इंस्पेक्शन रहना बहुत जरूरी है। जरूरी नहीं है सिर्फ आपको आवाज सुन के ही पता चले, उसको खोल के देखना बहुत जरूरी रहता है। तो आइए दोस्तों, हम देखते हैं कि फ्रंट फोक जो है इसमें क्या दिक्कत आई हुई है ये गाड़ी में। दोस्तों, जब आपका फ्रंट फोक में कोई भी आवाज आती है तो उसको कैसे चेक किया जाता है? दो तरह के साउंड आने वाले हैं। पहली बात तो सेम साउंड जो है, मतलब ये दोनों साउंड जो है वो ऑलमोस्ट सिमिलर है, यानी कि आपका अगर कौन सेट गया रहेगा तो भी साउंड आता है ऑलमोस्ट सेम। दूसरा साउंड आता है कि फोर्क में जो आप रिटेन स्प्रिंग रहती है, यानी कि एक छोटी स्प्रिंग रहती है फोर्क के अंदर, वो अगर नहीं रहेगी या खराब हो गई रहेगी तो भी आवाज सेम वैसे ही आती है, यानी कि खटखट। बट दोनों चीजों का सिम्टम, मतलब जो आपको बताने का जो तरीका है, गाड़ी आपको कुछ ना कुछ तो बताते रहती है, तो उसका बताने का तरीका अलग है। अगर आपका कोन सेट गया रहेगा तो उसको डायग्नोस करते समय कोन के यहाँ पे आपको हाथ रखना है, उंगली रखनी है और आगे का जो फोर्क है वो ऐसे खींच के देखना है, आपको प्ले समझ में आएगा। अगर वो नहीं है तो समझ लेना कि फोक में चांसेस है, लेकिन उसका भी एक तरीका है। ये गाड़ी में मैंने ऑलरेडी इसका कोन सेट रिपेयर कर चुका हूं, क्योंकि इसका कोन जो था बहुत ही टाइट था। आपने मेरे लास्ट वीडियो में देखा रहेगा कि कोन सेट कैसे चेक किया जाता है। लेकिन ये काम होने के बावजूद भी और एक साउंड मुझे पता चल रहा है। जब दोनों साउंड एक साथ रहते हैं तो आपको डायग्नोस्टिक करना बहुत बहुत ही कठिन रहता है। लेकिन इसमें ऐसा था कि मैं अगर गड्ढे में से जाता हूं और जब भी गड्ढे में से जाके वापस गाड़ी ऊपर आती है, फ्लैट रोड पे आती थी, तब ये गाड़ी एक साउंड देती थी खट, और जो मुझे फीलिंग देती थी। तो हर चीज जो है वो फील भी होता है, यानी कि आपको वाइब्रेशंस भी आते हैं। तो उसको डायग्नोस करना, उसको समझना, इसके लिए आपको प्रैक्टिस बहुत लगेगी। सिर्फ मेरे बताने से नहीं होता है, क्योंकि ये आपको हैंडल करना बहुत जरूरी है। जब हैंड्स ऑन रहता है वर्कआउट, जब आपका हैंड्स ऑन रहता है, तब आपको ये बात फटाक से समझ में आएगी। तो वीडियो तो आप जरूर देखिए, लेकिन इसका प्रैक्टिस आपको रहना बहुत जरूरी है। इसका मतलब ये नहीं है कि आए दिन गाड़ी खोलनी है, लेकिन प्रैक्टिस मतलब जब आपके पास गाड़ी आती है तो सोच समझ के इसका डायग्नोस्टिक करना है। पहली बात तो कॉन्सेप्ट को चेक करना है, और दूसरा बात फोक के रिटेन स्प्रिंग का प्रॉब्लम सॉल्व करना है। अगर है या नहीं है ये आपको लेकिन खोल के ही पता चलेगा। कभी कभी ऐसे रहता है कि स्प्रिंग्स रहती है लेकिन स्प्रिंग्स दबी हुई रहती है, कभी कभी स्प्रिंग्स नहीं रहती है, ये आपको खोल के ही पता चलेगा। लेकिन अगर आवाज आती है तो चांसेस है कि वहां पे भी प्रॉब्लम है। तो इसका तो हमने फ्रंट फोक रिपेयर कर चुके हैं, सॉरी कौन से रिपेयर कर चुके हैं। अब इसका फ्रंट फोक हमें रिपेयर करना है। तो इसको और एक डायग्नोस्टिक जैसे है कि फ्रंट फोक में अगर ऐसी आवाज आती है, तो पहले मैंने बोला कि गड्ढे में से जब गाड़ी नीचे गड्ढे में जाके वापस ऊपर आती है, तब फोर्क जो है वो जोर से बाहर आता है। जब जोर से बाहर आएगा तो पिस्टन जो है वो अंदर की पाइप को अंदर से अपटता है, यानी कि आवाज करता है खट। तो दूसरा जो डायग्नोस्टिक पॉइंट है ये मैं आपको दिखा देता हूं। तो देखिए दोस्तों, जो स्प्रिंग रहने वाली है ये इसके अंदर है। इसके अंदर मेन ट्यूब जो है, यानी कि ये वाली जो ट्यूब है इसके अंदर जो है, ये मेन ट्यूब अंदर ऊपर नीचे होती है। स्प्रिंग, बड़ा वाला स्प्रिंग जो है वो यहां से लेके यहां तक है,
और छोटा वाला स्प्रिंग जो है वो पिस्टन के नीचे है। मैं आपको खोल के दिखाने वाला हूं। लेकिन इसका डायग्नोस्टिक कैसे करना है, तो गाड़ी जो है मेन स्टैंड पे लगाना है। अगर आपका मेन स्टैंड खराब रहेगा तो उसको नीचे सपोर्ट देना है, जिसकी वजह से गाड़ी जो है पीछे का चक्का जो है वो फ्लोटिंग रहना चाहिए, यानी कि हवा में रहना चाहिए, ताकि ये गाड़ी को हम सीसॉ कर सके। सीसॉ मतलब जैसे हम खेलते हैं बाग में। आप सुन सकते हैं एक आवाज आती है। जैसे ही हम सीसॉ करते हैं तो नीचे जो है वो चक्का रोड पे जब यानी कि जमीन पे जब अपट रहा है, वो टाइम पे इसका जर्क जो है वो अंदर पिस्टन जो है स्प्रिंग को देके वापस रिटर्न आ रहा है। इसका मतलब अंदर कुछ ना कुछ गड़बड़ी है। इसके लिए हमें फ्रंट व्हील खोलना पड़ेगा और फिर हम फोर्क खोलना है। पुरानी बाइक्स में आपको फ्रंट फोक पूरा नहीं खोलना है रिपेयरिंग करने के लिए, क्योंकि बॉटम ट्यूब जो है वो नीचे आ सकती है। ऊपर की आपकी जो अपर ट्यूब है वो वैसे ही गाड़ी में रखनी है, कोई जरूरत नहीं। लेकिन नई बाइक्स में वैसा नहीं है, पूरा का पूरा फोक जो है वो डाउन करना है। तो आइए दोस्तों, हम पहले इसका फोक खोलते हैं। फोक खोलने के लिए पहली बात तो सबसे सिंपल काम ये करना है, जो चीज फ्रेजाइल है यानी कि टूट सकती है उसको खोलना है। यानी कि स्पीडोमीटर हब असेंबली जो है उसको आपको खोल देना है, यानी कि उसका पहले वायर जो है ये आपने निकाल दो, उसकी जरूरत नहीं है। आप डायरेक्टली निकाल सकते हैं, लेकिन कभी कभी टूटने का चांसेस रहता है स्पीडोमीटर हब असेंबली, क्योंकि वो प्लास्टिक का है। सो केबल निकालेंगे आप अगर तो ज्यादा अच्छा है। उसके बाद इसका जो ड्रेन प्लग है फोक का वो पहले खोल के लेना है, क्योंकि ये टाइट रहता है और पकड़ने के लिए आपको जगह नहीं मिलेगी। अभी व्हील जगह पे है, एक्सल जगह पे है, इसके लिए आप खोल तो सकते हैं। इसके लिए आप ऐसे अगर व्हील को पकड़ेंगे, यानी कि ऊपर आप अगर ऐसे पकड़ेंगे और फिर नीचे का नट निकाल देंगे ड्रेन प्लग, तो वो ज्यादा अच्छा रहेगा। इसको लूज करके रखना, इसको पूरा खोलना नहीं है। दोस्तों ये जो है सॉकेट 18 नंबर का सॉकेट है। आप रिंग से भी खोल सकते हैं या सॉकेट से भी खोल सकते हैं। मेरे पास न्यूमेटिक का फैसिलिटी है, सो मैं न्यूमेटिक से खोलने वाला हूं। आप देख चुके हैं कि मैंने जो नट है, जो ड्रेन प्लग है वो खोल दिया है। इसको मैंने अभी पूरा